आप लोग का बड़ा समूह रहने दे, इधर कोई नहीं, उतना बड़ा समूह नहीं दोस्तों, 9 लोग बहुत ज्यादा होते हैं। हाँ आप समझ रहे, तो ये लोग अगर अभी खड़े होके घेर ले हम सबको, मैं आपको बताऊं क्या हुआ, मैं समझ गया हूं। उधर एक सेनापति है, इधर एक सेनापति है, ये लोग अपना किसी साम्राज्य का युद्ध छिड़ा हुआ है। अरे रहने दे यार, साम्राज्य बोला है मैंने, बहन पहली बात तो क्या ले करें बच्चे, आप ही आप सायरन बन के निकले, तो गाड़ी की बत्ती हो